हेलो फ्रेंड्स, मैं सिमरन। आज मैं आपके साथ हर्बल टी की वीडियो शेयर करूंगी, लेकिन पहले आप इसके बेनिफिट्स पे नज़र डाल लो, उसके बाद मैं इसकी रेसिपी शेयर करूंगी। तो हर्बल टी के लिए मैं यहाँ पर लूँगी 1 बड़ा कप पानी। तो एक छोटा पीस मैंने अदरक का लिया, इसको मैं कद्दूकस कर लूँगी। ये देखो, और इसको भी हम चाय में डाल देंगे। ब्लैक पेपर, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, इतनी ही थोड़ी सी हल्दी, एक लौंग लेंगे, इसको ऊपर से ऐसे क्रश करके और चाय में डाल देंगे। ये 5 से 6 तुलसी के पत्ते हैं। दालचीनी का ही छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया। ये अजवाइन लेंगे हम यहाँ पे, थोड़ी सी अजवाइन, और इन सब चीज़ों को मिक्स करते हुए 2 से 3 मिनट तक सिम आंच पर पकने देंगे। इसको कवर कर देंगे। 2 मिनट के बाद मैं इसको ओपन कर दूंगी, और ये देखो कितना प्यारा कलर आ रहा है चाय का। मैंने इसमें चाय पत्ती का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, जो मैंने इंग्रेडिएंट्स डाले थे ये उन्हीं का ही कलर है। तो 2-2.5 मिनट के बाद मैं फ्लेम बंद कर दूंगी। तो मैंने इसमें शुगर का बिल्कुल यूज़ नहीं किया था, तो मैं यहाँ पे इसमें, आप ऑप्शनल है, आप हनी ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आप ऐसे ही फीकी लेना चाहोगे तो फीकी ले सकते हो। जब भी हनी डालो आप पकते हुए बिल्कुल मत डालना। जब आप कप में ये चाय छान दोगे, स्टेन कर दोगे, तब आपने ये शहद मिक्स करना है। पकते हुए बिल्कुल नहीं आपने शहद डालना, तो बाद में ही मिक्स करना है। ऑप्शनल है, आप शहद चाहते हो तो डाल दो, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हो। तो इस हर्बल टी को आप रेगुलरली 1 मंथ लेकर देखिए, आपको खुद इसके बेनिफिट्स नज़र आने शुरू हो जाएंगे। लेडीज़ के लिए ये हर्बल टी तो बहुत बेनिफिशियल है। तो होप यू लाइक दिस वीडियो, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल। थैंक